हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए मज़े मज़े में पढ़ भी लेते हैं फिर, है ना। एंजॉय करेंगे हम अपनी स्टडी को। तो कैसे पढ़ने के, तो चलिए पढ़ते हैं आज विशेषण यानी कि एडजेक्टिव। क्या होता है विशेषण? हमारी क्वालिटी को कहा जाता है ना। क्वालिटी ही नहीं, बुराइयों को भी इसमें रखा गया है ना। तो हमें कई बार किसी व्यक्ति, वस्तु या भाव की विशेषता बताने की आवश्यकता होती है। विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। किसे कहते हैं? विशेषता बताने वाले शब्दों को ही विशेषण कहते हैं। चलिए चित्रों को माध्यम बनाएं। पहले चित्र में मेरी कमीज लाल है, यह भूरा घोड़ा श्याम का है, राधिका की घड़ी सुंदर है। तो इन वाक्यों में लाल, भूरा और सुंदर शब्द क्रमशः कमीज, घोड़ा और घड़ी की विशेषता बता रहे हैं। अर्थात जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वे शब्द विशेषण कहलाते हैं। क्या? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वे शब्द विशेषण कहलाते हैं। और जिन शब्दों की विशेषता बताई जाती है उन्हें विशेष्य कहते हैं। जैसे चमकीला हीरा, इसमें चमकीला विशेषण है और हीरा विशेष्य है। आइए बढ़ते हैं विशेषण के भेद की ओर। विशेषण के 4 भेद होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक अथवा संकेतवाचक विशेषण। चलिए एक एक करके इनको भी विस्तार पूर्वक समझ लेते हैं। पहले बढ़ते हैं हम गुणवाचक विशेषण की ओर। क्या है ये? वे शब्द जिनसे संज्ञा के गुण, दोष, रंग, आकार, स्थिति आदि का पता चले गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे पतला, प्यारा, सुगंधित, ईमानदार, झूठा, पीला, काला, मीठा, पतला, कड़वा, नया, पुराना आदि। ये सब क्या है? शब्द गुणवाचक विशेषण के उदाहरण हैं। बढ़े आगे? नहीं, बढ़ने से पहले चित्रों को देख लेते हैं। पहले ये देखिए 2 चित्र हैं। हम बड़े मकान में रहते हैं, सेब खट्टा है। इसमें बड़े और खट्टा शब्द क्या है? गुणवाचक विशेषण है। दूसरा संख्यावाचक विशेषण। संख्या नाम से ही पता है, वह विशेषण शब्द जो किसी वस्तु की संख्या की जानकारी देते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे 2, 4, 5, कुछ, प्रत्येक, 10वां आदि। जैसे कि पार्क में कुछ लोग खेल रहे हैं, कुछ काउंटिंग नहीं है। बॉक्स में 3 कमले हैं, यानी कि यहाँ पर काउंटिंग दी हुई है। याद रखिएगा संख्यावाचक 2 तरह के होते हैं, निश्चित और अनिश्चित। जिसमें आपको काउंटिंग का पता होता है वो निश्चित होता है, जिसमें काउंटिंग नहीं पता होती वो अनिश्चित होता है। ठीक है, अभी आप केवल इतना ही जान लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम तीसरे विशेषण की ओर, जो है परिमाणवाचक विशेषण। परिमाण का अर्थ है मापतोल। क्या होता है इसका अर्थ? मापतोल। मापतोल संबंधी विशेषता बताने वाले शब्द परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे 3 लीटर, 4 मीटर, थोड़ा, ज़्यादा, 5 किलो आदि। जैसे कि डिब्बे में चीनी कम है, अब मात्रा का पता ही नहीं लग जा रहा है ना। चीनी तो नापतोल की आती है ना, तो चीनी तो किससे हुई? परिमाणवाचक विशेषण में आ गई। कम, कम शब्द जो है वो परिमाणवाचक विशेषण का उदाहरण हो गया। अब कपड़े की लंबाई 5 मीटर है। अब कपड़ा भी कैसे? मापतोल के लिया जाता है। 5 मीटर शब्द जो है वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाया। चलिए इसके अगले भेद की ओर बढ़े, जो है सार्वनामिक विशेषण। यदि संज्ञा से पहले कोई सर्वनाम आकर विशेषण का कार्य करे, याद रखिएगा, यदि संज्ञा से पहले आकर कोई सर्वनाम विशेषण का कार्य करे तो उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। याद रखिएगा संज्ञा से पहले सर्वनाम आएगा। जैसे कि यह घड़ी सुंदर है, इसमें यह सर्वनाम है और घड़ी जो है संज्ञा है। देखो संज्ञा से पहले सर्वनाम आ रहा है तो ये सार्वनामिक विशेषण कहलाया। मेरा नाम मदन है, मेरा संज्ञा मदन, मदन से पहले मेरा सर्वनाम आ गया तो ये भी सार्वनामिक विशेषण का उदाहरण है। तो ऊपर के वाक्यों में यह और मेरा सार्वनामिक विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। आइए अब विशेषण का प्रयोग जान ले। सबसे पहला, विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम के लिंग और वचन पर अपना प्रभाव डालते हैं। जैसे गाय काली है, भैंस या बैल काला है। वह सच्चा है, वे
सच्चे हैं। कुछ विशेषण शब्द स्त्रीलिंग एवं पुल्लिंग दोनों में समान रहते हैं, जैसे सुंदर मोर, सुंदर मोरनी। सुंदर दोनों के लिए आया है, चाहे आपका जेंडर चेंज हो गया लेकिन सुंदर शब्द वही रहा। ईमानदार बालक, ईमानदार बालिका, ठीक है, यहाँ भी जेंडर चेंज हुआ लेकिन ईमानदार शब्द वही रहा, यानी कि विशेषण शब्द नहीं बदला। अब जानेंगे हम संज्ञा शब्दों से विशेषण कैसे बनाएं। तो कुछ शब्द मूल रूप से विशेषण होते हैं, जबकि कुछ विशेषण अन्य शब्दों से बनाए जाते हैं। ऐसे ही कुछ शब्दों की सूची है, आइए उन्हें पढ़ते हैं। जैसे संज्ञा शब्द है घर, इससे विशेषण शब्द बनेगा घरेलू। पहाड़ संज्ञा से पहाड़ी विशेषण बना। पाप से पापी विशेषण बना। प्यास से प्यासा या प्यासी विशेषण शब्द बना। दुख से दुखी बना। रंग से रंगीन बना विशेषण शब्द। दोष से दोषी बना। स्वाद से स्वादिष्ट बना। रोग से रोगी बना। और संसार से सांसारिक बना विशेषण शब्द। और भूल से भूला या भूली बना। शिक्षा से शैक्षिक बना। भूख से भूख या भूखी बना। और समाज से सामाजिक विशेषण शब्द बना। ठीक है, तो विशेषण जिन संज्ञा शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेष्य कहते हैं। पहले भी बताया था, जैसे कि लाल फूल में लाल विशेषण है और फूल विशेष्य है। ठीक है, ये है विशेषण विशेष्य। तो पढ़ लिया, आराम से मजे से पढ़ लिया है हमने अध्याय को, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए दोहरा लेते हैं, तो आओ दोहराएं। तो क्या पढ़ेंगे हमने इसमें, क्या पढ़ लिया अभी तक? पढ़ लिया हमने तो कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। क्या पढ़ा? संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। जिन शब्दों की विशेषता बताई जाए वे विशेष्य कहलाते हैं। और विशेषण के 4 भेद पढ़े हमने इसमें, है ना? आया ना मजा? तो चलिए फिर बढ़ते हैं आप अभ्यास प्रश्नों की ओर। टेस्ट ले लिया जाए, कितना समझ लिया आपने भाई, कितना अच्छे से पढ़ा है पाठ को। तो चलिए टेस्ट के जरिए जाने। तो मौखिक प्रश्न है, पहले जरा बताइए, मौखिक उत्तर देना है, लिखित में नहीं। विशेषण और विशेष्य में अंतर स्पष्ट करें। विशेषण जिन शब्दों की विशेषता बताई जाए वो विशेष्य होते हैं, और जो शब्द विशेषता बताने का कार्य कर रहे हैं वे विशेषण कहलाते हैं। अगला, विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? विशेषण 4 प्रकार के होते हैं। अगले प्रश्न पे आ रहे हैं हम। सही विशेषण पर सही का चिन्ह लगाओ। ठीक है, वाक्य है, इनकम्प्लीट है, ब्लैंक दिया हुआ है, 4 ऑप्शन दिए हुए हैं, सही ऑप्शन को क्लिक करना है आपको। ठीक है, तो टिक कर दीजिए सही ऑप्शन। पहला वाक्य, डैश मोर छत पर बैठा है, हरा नीला ऊंचा काला। कौन सा मोर छत पर बैठा है? डैश मोर, नीला मोर, सेकंड ऑप्शन इज राइट। शेर बहुत डैश था, कृपालु पूज्य भूखा या वीर? भूखा, थर्ड ऑप्शन इज राइट। शेर बहुत भूखा था। मजदूर बहुत डैश हैं, पूज्य रंगीन सामाजिक ईमानदार। मजदूर बहुत ईमानदार है, फोर्थ ऑप्शन इज राइट। थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित विशेषण शब्दों के आगे उचित विशेष्य लगाइए। ठीक है, उचित विशेष्य लगाने यानी कि संज्ञा सर्वनाम शब्द लगाने होते हैं इसमें आपको। रंगीन कपड़ा, मैं लिख देती हूँ कपड़ा। ठीक है, नेक्स्ट है एक कटोरी, मैंने कटोरी लिख दिया, एक कटोरी। अगला है तिरंगे, तिरंगे के लिए कौन सा विशेष्य आएगा बताएगा? तिरंगे झंडे, मैंने झंडे लिख दिया। ठीक है, आगे है छोटा बच्चा, लिख देती हूँ। ठीक है, आप और भी शब्द इसमें ऐड कर सकते हैं, जरूरी नहीं आप यही वाले करें, है ना? और भी शब्द ऐड हो सकते हैं इसमें। तो अगले बढ़ते हैं प्रश्न पर, जो है चौथा, निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण और विशेष्य छांट कर लिखो। ठीक है, विशेषण और विशेष्य को अंडरलाइन कीजिए, विशेषण की जगह पर विशेषण और विशेष्य की जगह पर विशेषण लिखना है। जैसे 10वीं कक्षा का परिणाम कल आएगा। 10वीं कक्षा का परिणाम कल आएगा, तो विशेषण क्या है? विशेषण है आपका परिणाम, और विशेष्य किसका है? किसका परिणाम आएगा? 10वीं कक्षा। तो आप यहाँ विशेष्य बन गया 10वीं कक्षा। ठीक है, एक मैं करके दे रही हूँ, बाकी आप कीजिए। एक आम लाओ, एक आम लाओ, तो इसमें विशेषण है एक, विशेषण हुआ एक, और विशेष्य क्या हुआ? आम। अगला है, यह कहानी हम सुन चुके हैं।
तो विशेषण क्या हुआ? यह। और विशेष्य कहानी, सार्वनामिक का उदाहरण है ये। अगला है गीले कपड़े छत पर डाल दो। तो कपड़े कैसे हैं? गीले, तो गीले विशेषण। और क्या गीला है? कपड़े, तो कपड़े बन गया विशेष्य। तो गीले विशेषण और कपड़े हो गया आपका विशेष्य। इस तरह आपका आंसर कंप्लीट, डन। अगला प्रश्न, नीचे लिखे वाक्यों में विशेषण संबंधी कुछ गलतियां हैं। गलतियां ठीक कर वाक्य पुनः लिखो। ठीक है, जैसे लाल हाथी आ रहा है। लाल हाथी आ रहा है, हाथी लाल होता है? नहीं ना, कौन सा होता है? काला। काला हाथी या बड़ा हाथी, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हैं आप इसमें। काला हाथी या बड़ा हाथी आ रहा है। उद्यान में लंबा पेड़ है। उद्यान में लंबे पेड़ हैं। लंबे या ऊंचे? लंबे या ऊंचे। आगे है बड़ा पानी गमले में भी डालना। बड़ा पानी गमले में भी डालना। गमले में भी पानी डालना। खजूर मीठे होते हैं। खजूर मीठा होता है, ठीक है, या खजूर मीठे होते हैं। खजूर मीठे होते हैं, मीठे लिखेंगे आप इसमें। इस तरह ये भी डन हो गया। अब बढ़ते हैं जीवन मूल्य प्रश्न पर, जो सामाजिक तालमेल सिखाते हैं हम लोगों को। तो क्या है प्रश्न इसमें? क्या आप अपने परिजनों तथा मित्रों की प्रशंसा करते हैं? और प्रशंसा करने के लिए विशेषण शब्दों का खुले मन से प्रयोग करें। ठीक है, जब भी आप किसी की प्रशंसा करें दिल खोल कर करें और बढ़िया बढ़िया शब्दों का प्रयोग करें, क्योंकि बच्चों मुंह से तारीफ निकलना शायद बड़ा ही कठिन काम हो गया है। कोई किसी की तारीफ करना पसंद ही नहीं करता, लेकिन अगर जो लोग प्रशंसा करते हैं उनके मित्र भी तो बहुत अधिक होते हैं। लोग उन्हें अपने आसपास रखना चाहते हैं, उन्हें पसंद करते हैं। लेकिन याद रखिएगा, प्रशंसा सच के अनुसार हो, अर्थात आप दिल से प्रशंसा करें, ना कि किसी की चापलूसी करने के लिए कार्य करें। जीवन में हमेशा इस बात पर विशेष गौर कीजिएगा। तो जीवन मूल्य प्रश्न आपके जीवन पर आधारित हैं, इन बातों पर विशेष गौर कीजिएगा बच्चों। अब क्या करना है? अभ्यास कार्य तो करना ही है भाई, इसे नहीं छोड़ना है। ठीक है, तो शुरू हो जाइए, इसका अभ्यास कार्य अभी से शुरू करिए और स्वयं करें अभ्यास कार्य।